तो दोस्तों आज हम जा रहे हैं पार्टी में। तो दोस्तों हम जा रहे हैं पार्टी में। हम सॉरी तो अभी हम लोग जा रहे हैं पार्टी में, जो कि हमारा एक फैमिली फंक्शन है। और हमारे साथ जा रही हैं मिसेस अरुणा शुक्ला। तो इनके भी व्लॉग्स देखा करिए, जो कि कभी आते तो है नहीं, लेकिन फिर भी पुराने ही देख लीजिए। और बाकी हमारी गाड़ी नीचे खड़ी हुई है, इसी से हमें जाना है। तो जब हम लोग वहाँ पहुँच जाएंगे, आगे का ब्लॉग कब कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए हमारे साथ हमारे फैमिली फंक्शन में। तो दोस्तों मैं फेक तो हूँ नहीं, तुम लोग के सामने बता ही देता हूँ कि हम लोग कैमरा ऑन करना भूल गए थे, और हमने पूरा स्टार्टर और स्वीट्स और पॉपकॉर्न सब दबोच लिया है। केवल मेन कोर्स बच रहा है, जो कि तुम लोग को दिखा दूंगा खाते टाइम। अब गलती नहीं होगी। और आइसक्रीम भी भाई साहब ने दबोच लिया और हम लोगों को नहीं बताया। और साथ में इन्होंने पानी 2 बोतल और पान नहीं खा रहे इनको देख लो। पान इतना सच नहीं बोला जाता है यूट्यूब पे। सो गाइस, उसने आप लोगों के सामने मुझसे बोला था कि मेरा पेट पूरा भर रहा है और मैं अब सीधे मेन कोर्स खाऊंगा। और उसने बहाना बनाया कि मैं वॉशरूम जा रहा हूँ, और भले उसको वॉशरूम में इतनी देर भी नहीं लगती है। और यहाँ से इसको उठे हुए बहुत देर हो चुकी है। चलिए देखते हैं वो क्या करता है। जो गाइस, मुझे तो वो दिख गया है, मैं आपको दिखाती हूँ वो क्या कर रहा है। अक्की तुम्हें क्या करो। देखो भाई, कोई कुछ नहीं बोलेगा। मैंने कुछ गलत नहीं किया यार। शादी आया हूँ तो खाऊंगा, और वैसे भी कुछ गलत तो खाया नहीं है। देखो पता, इतना अच्छा बच्चा आपने देखा है कभी छुप के फ्रूट सैलेड खा रहा है? छुप के झूठ बोला था कि मुझे का अच्छी चीज मैं था आटा और सूजी वाली चीजें पसंद है। वो अलग बातें होती है, लेकिन अब खा रहा हूँ तो भी दिक्कत हो रही है। इसने मुझसे छुप के ये 1 बोतल पानी भी, मैंने जब बोतल की मांग की, इसने कहती है नहीं पानी मत पियो, तुमने अभी मना करा है। हाँ, बाल घुसेड़ तो कैमरे में। इसलिए मैंने इससे बदला लेने के लिए इसको बोला कि मैं वॉशरूम जा रहा हूँ, और मैं आके बढ़िया फ्रूट सैलेड दबोच रहा था। और अब मैं सीधा मेन कोर्स जाऊंगा। ये गाइस, तो फाइनली 5 मिनट हो चुके हैं और मेरे पेट में मेन कोर्स की जगह बन गई है। तो देखिए थोड़ा सा इंतजाम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी अच्छे से सारी मैनेजमेंट की गई थी। यहाँ पे फ्रूट सैलेड, पान,